हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आनंद मिश्रा और आप देख रहे हैं आनंद मिश्रा पीके ब्लॉग। तो दोस्तों, आज हमारे साथ हैं हमारे डमी मिश्रा जी और अपने मुखार बिंदुओं से कुछ देवी गीत प्रस्तुत करेंगे। तो डमी भैया की आवाज़ में वाकई में जादू है और आप लोग देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं हमारे डमी भैया की आवाज़, तो आप लोग डमी भैया की आवाज़ हम सुनाएंगे और गीत के माध्यम से जो देवी गीत डमी भैया अपनी आवाज़ में सुनाएंगे तो आपको पसंद आएगा। तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और आपकी एक लाइक शेयर से किसी की ज़िंदगी बदल सकती है। ऐसी उम्मीद के साथ हमारे डमी भैया आए हैं, तो आप इनका गीत सुनिए और जैसा भी हो आप लोग हमें कृपया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो डमी भैया, गाना आप सुनाइए। क्या तुम्ही संगीत, तुम्ही सरगम, तुम्ही आवाज हो माता। मैं एक छोटा सा दीपक हूँ, उजाला हो तुम्ही माता। तुम्ही चंदा, तुम्ही सूरज, बहुत सुंदर। तुम्ही नवमंडल हो माता। मैं एक छोटा सदीपक हूँ, उजाला हो तुम्ही माता, उजाला हो तुम्ही माता। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। तो डमी भैया की आवाज़ आप लोगों ने सुना। तो अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो ज़रूर कमेंट करिएगा और डमी भैया को आगे बढ़ने के लिए आप आशीर्वाद दीजिए। डमी भैया आगे बढ़ें और भी अच्छे गाने गाएं और कभी इनको स्टेज प्रोग्राम होगा तो हम आपको ज़रूर वीडियो में लाइव करके दिखाएंगे। तो डमी भैया के इस गीत पे आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा, लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। धन्यवाद।